स्कूल से आजकल जल्दी से घर आकर एक ही सबसे पहली ड्यूटी होती है कि आम काट लिया जाए और आम खा लिया जाए। तो मैंने सोचा क्यों ना कच्चे आम की चटनी ही बना लेती हूँ। थोड़े से ऑयल में मैंने डाला कच्चा आम, टमाटर और हरी मिर्चें और इनको थोड़ा सा ब्राउन होने तक मैंने पका लिया था। और उसके बाद नमक और मिर्च डालकर मैंने इन्हें ब्लेंड कर लिया था एक मिक्सर जार में। मस्त कड़ी रोटी के साथ मैंने इसे खाया। शाम को मैंने खाई थी ये टिक्की, मेरी बहन ने बनाई थी। शाम हो और आइसक्रीम मेरे हाथ में ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज के लिए बस इतना ही। सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और इस रेसिपी को ट्राई करना।